स्कूल का पहला दिन, कॉलेज का पहला दिन, या फिर पहली दोस्ती हो, या फिर ट्रेन में मैं पहली बार बैठा था। लाइक अभी मैं फर्स्ट टाइम फ्लाइट में पहली बार बैठने जा रहा हूँ, और सारे में लगभग सेम ही रहता है, एक्साइटमेंट रहता है और अभी नर्वसनेस भी है थोड़ी सी कि फर्स्ट टाइम कैसा क्या होगा। बट हाँ, लाइक ये मेरी ज़िंदगी की पहली फ़्लाइट है। और लेकिन हाँ, अपन उड़ने के बाद देखते हैं कैसा है। थोड़ा सा एक्साइटमेंट भी है और देखते हैं। सिक्योरिटी चेक गाइस मेरा भी हुआ था, बट अब बढ़िया। देखो फ़ोन वोन यहाँ पे डालना, मतलब मेरे लिए तो पहली बार था। इसको तुरंत जाना रहता है इसके नीचे जैसे लगाता है हम नीचे ऊपर जाता है जो दिखता है नीचे ऊपर बस जा रहा है। ये हमारी है।
गाइस फाइनली पहुंच गए दिल्ली एयरपोर्ट। मेरा फ़्लाइट था पटना से दिल्ली, और ये 2 घंटे में इसकी स्पीड लाइक 750 किलोमीटर पर आवर। ऊपर का व्यू क्या खतरनाक दिख रहा था। मैं करेंटली अभी दिल्ली एयरपोर्ट है ये, जैसा कि आप देख सकते हो। खतरनाक सा व्यू है यार, चीज़ है।